दोस्तों, क्या आपको पता है पानी भरने की आवाज़ बदलती क्यों रहती है? दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि नल या फिल्टर से पानी भरते समय बर्तन, बोतल या अन्य किसी वस्तु की आवाज़ में परिवर्तन होता रहता है। इसके पीछे भी विज्ञान काम करता है। वस्तुओं में कंपन करने से विभिन्न तरह की ध्वनि उत्पन्न होती है। जब बर्तन में पानी गिरता है तब बर्तन की धातु कांपने लगती है। इसके अलावा एक और आवाज़ होती है जो पानी की सतह से वायु स्तंभ के कंपन से पैदा होती है। वायु का स्तंभ जल की सतह और बर्तन के मुंह के बीच बनता है। खाली बर्तन में पानी गिरने से इसकी आवाज़ काफ़ी भारी व क्रमशः बढ़ती जाती है। वायु स्तंभ की लंबाई के अनुसार ही ध्वनि की आवृत्ति उत्पन्न होती है। लंबा वायु स्तंभ कम आवृत्ति की ध्वनि पैदा करता है। वायु स्तंभ की लंबाई कम होने के साथ साथ ध्वनि की आवृत्ति बढ़ती जाती है।